सुबह उठते ही अगर आती है छींकें तो करें ये उपाय। तापमान में गिरावट के साथ ही स्वास्थ्य संबंधी कई तरह की समस्याएं सामने आने लगती हैं। इनमें से एक समस्या है सुबह जल्दी उठने के साथ ही लगातार छींकें आना। वैसे तो छींकना एलर्जी से बचाव की एक स्वाभाविक प्रक्रिया होती है, जिससे शरीर में मौजूद एलर्जी के कारक बाहर निकल जाते हैं। लेकिन रोजाना सुबह 4-5 से ज़्यादा छींकें आना सामान्य बात नहीं। कई बार छींक के साथ ही नाक बहना, आंखों में जलन और नाक बंद होना जैसी समस्याएं भी होने लगती है। इससे निजात पाने के लिए कुछ घरेलू उपाय अपना सकते हैं, जैसे हल्दी। आयुर्वेद में हल्दी का धुआं सूंघने की प्रक्रिया हर्बल स्मोकिंग कहती है। इसमें 1-2 चम्मच हल्दी पाउडर को गर्म तवे पर रखकर इससे निकलने वाले धुएं को सूंघा जाता है। तवे पर 1 चम्मच घी गर्म करके भी हल्दी पाउडर डाला जा सकता है। काली मिर्च, 5-8 काली मिर्च और 1 चुटकी हल्दी पाउडर को पेपर लीफ यानी काली मिर्ची के पत्ते में अच्छी तरह से लपेट लें और इसे हल्का गर्म करें। ब्रश करने के तुरंत बाद इसे चबा लें। बच्चों को इसे ना दें क्योंकि इससे मुंह और छाती में जलन भी हो सकती है। सहजन के पत्ते, ड्रमस्टिक यानी सहजन के पत्ते और लहसुन को मिलाकर अच्छी तरह से पेस्ट बना लें। इसे कपड़े या रुमाल पर लगाएं और सूंघें। सहजन उपलब्ध न होने पर तुलसी का पत्ता भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सौंफ, एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से सौंफ का सेवन हर्बल टी के तौर पर किया जाता है। इससे एलर्जी के प्रति लड़ने की प्रतिरोधकता विकसित होती है। इसी तरह काली मिर्च का भी सेवन करना लाभकारी होता है। सौंफ आपके पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है। गुनगुनी सर्दी में मौसम में संतरा, नींबू, अंगूर जैसे फलों का सेवन करना जरूरी है। ये एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो इम्यूनिटी बढ़ाने के में मददगार होते हैं। मेथी के बीज, 1 कप पानी में मेथी को 2-3 चम्मच बीज उबाल लें। अब पानी उबालकर आधा हो जाए तो उसे गुनगुना कर घूट घूट करके पिएं। दिन में ऐसा 2-3 बार करके पी सकते हैं। पान का पत्ता, 2-3 पान के पत्ते को पीसकर जूस निकाल लें और आधे चम्मच शहद के साथ मिलाकर सेवन करें। कफ, एलर्जी और सर्दी में भी यह लाभकारी होता है। सिट्रस फ्रूट्स, फ्लेवोनॉइड्स की मौजूदगी वाले फल जैसे संतरा, नींबू, अंगूर आदि एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार होते हैं। यह कोल्ड और एलर्जी के कारण होने वाले बैक्टीरिया से भी लड़ते हैं, इसलिए इनमें से कोई एक फल रोजाना खाने चाहिए। थैंक यू।